रंग बिरंगे शहर ग्लोरी टाउन में एक छोटा सा मगर चमकता दमकता सैलून था जिसका नाम था पिंक मैजिक सैलून। यह सैलून बाकी सब सैलून से मुनफरिद था क्योंकि यहाँ हर चीज में जादू की चमक छुपी थी। कैंची खुद चलती, ब्रश गाते और आईने बातें भी कर सकते थे। सैलून की मलका पिंक मिकी माउस न सिर्फ खूबसूरत बल्कि दिल की बहुत प्यारी थी। उसके बालों में हमेशा गुलाबी चमक रहती थी और उसकी मुस्कुराहट से पूरा सैलून रोशन हो जाता। एक दिन शहर में एक बहुत खास फैशन शो होने वाला था। डेज़ी डक ने सोचा कि अगर किसी को अपना नया स्टाइल बनवाना है तो वो पिंक मिकी ही हो सकती है। वो अपने दोस्तों के साथ निकली। क्लारा, बिली, मिनी और लोला सबके हाथों में जादुई बैग्स और दिलों में जोश था। सैलून पहुंचकर दरवाजा खुद ब खुद खुला और खुशबुओं का बादल उनका इस्तकबाल करने लगा। पिंक मिकी ने कहा, खुशामदीद मेरी प्यारियों, आज तुम सबको मैं एक ऐसी लुक दूंगी जो आसमान की सितारे भी देखकर शर्मा जाएंगे। डेज़ी कुर्सी पर बैठी और पिंक मिकी ने अपने जादुई ब्रश से उसके बालों को छुआ। ब्रश के छूने से चमकदार तितलियां उड़ने लगीं। क्लारा बेली के नाखूनों पर जब पिंक मिकी ने रंग लगाया तो वो रोशनी में बदल गए। मिनी ने कहा, वाह, ऐसा लगता है जैसे हम ख्वाब में हैं। पिंक मिकी हंसी, ये ख्वाब नहीं, मेरा जादुई चम्मच है। इस दौरान बाहर एक तूफान आया। स्ट्रॉमी कैट, जो कभी पिंक मिकी की हरीफ रह चुकी थी, कि मिकी का जादू मान पड़ जाए। स्ट्रॉमी कैट पिंक मिकी से जलती थी। स्ट्रॉमी ने कहा, अब देखना, तुम्हारा रंग खत्म, तुम्हारी चमक बुझ जाएगी। मिकी, पिंक मिकी ने हिम्मत से कहा, खूबसूरती बाहर से नहीं दिल से चमकती है। स्ट्रॉमी, मिनी, डेज़ी और क्लारा बेली फौरन पिंक मिकी के साथ खड़ी हो गईं। सबने मिलकर दोस्ती का गीत गाना शुरू किया, एक ऐसा गीत जो खुशी, एतमाद और मोहब्बत से भरा था। गीत के साथ ही जादुई आईने से रोशनी का दायरा निकला जिसने स्ट्रॉमी के गुबार को खत्म कर दिया। स्ट्रॉमी हैरान रह गई, ये कैसे मुमकिन है? पिंक मिकी ने नरमी से कहा, हम सब खूबसूरत हैं, बस दिल साफ होना चाहिए। शाम को जब फैशन शो शुरू हुआ तो सबकी नजरें डेज़ी और उसकी सहेलियों पर थीं। पिंक मिकी के जादुई टच ने उन्हें सितारों की तरह चमकदार बना दिया। जजेस ने कहा, ये स्टाइल नहीं है, ये कहानी है, मोहब्बत, हंसी और दोस्ती की कहानी। डेज़ी ने माइक पकड़ा और कहा, शुक्रिया पिंक मिकी, तुमने हमें न सिर्फ खूबसूरत बनाया बल्कि खुद पर यकीन करना सिखाया है। तूफान थम गया। सैलून पहले से भी ज्यादा चमकने लगा। डेज़ी के बालों में सितारों जैसी चमक आ गई। क्लारा बेली के नेल रंग बदलने वाले हो गए और मिनी के बालों पर दिल की शक्ल का गुलाबी सा ब्लश नजर आने लगा। सबने आईने में खुद को देखा और कहा, ये सिर्फ जादू नहीं, ये दोस्ती की ताकत है। फैशन शो के बाद सब वापस सैलून आए। पिंक मिकी ने उन सब के लिए चमकदार किस्म की आइसक्रीम बनाई, एक ऐसी आइसक्रीम जो मैजिकल एडवेंचर से भरी थी। पिंक मिकी ने अपने जादुई किचन में मैजिकल आइसक्रीम बनाने की तैयारी की, जो खुशबू और रंगों से भरी थी। सब हंसते नाचते गीत गाते रहे। सैलून की छत से रंग बिरंगी रोशनियों की बारिश होने लगी। पिंक मिकी ने अपने फ्रेंड्स क्लारा बेली, डेज़ी और मिनी को खास किस्म के आइसक्रीम एडवेंचर बैग्स गिफ्ट किए।
तीनों फ्रेंड्स बहुत ही ज्यादा खुश हो गईं। अगली सुबह पिंक मिकी अपने सैलून में गुलाबी चाय पी रही थी कि स्पार्कल बर्ड उड़ता हुआ आया, चोंच में एक चमकदार सा लिफाफा लिए। लिफाफे पर लिखा था, कंग्रेचुलेशंस पिंक मिकी, आपको ड्रीम सिटी अवार्ड में आने की दावत दी गई है। ये वो अवार्ड था जहां सारे मुल्क के बेहतरीन जादुई फनकार आए थे। पिंक मिकी खुश तो थी मगर थोड़ी सी नर्वस भी। मैं अकेली कैसे जाऊंगी? तभी मिनी, डेजी और क्लाराबेरी दौड़ती हुई आईं। हम तुम्हारे साथ हैं, तुम अकेली नहीं हो मिकी। अवार्ड नाइट से पहले पिंक मिकी ने अपने सैलून में एक नई जादुई मशीन लगाई जिसका नाम था ग्लैमो मैजिक मिरर। ये आईना सिर्फ खूबसूरती नहीं दिखाता था बल्कि अंदर की रोशनी भी जाहिर करता था। सब दोस्तों ने बारी बारी उस आईने में देखा। डेजी के अंदर रोशनी की चमक, मिनी के अंदर हंसी की रोशनी और पिंक मिकी के अंदर मोहब्बत का रंग जगमगा रहा था। पिंक मिकी ने कहा, खूबसूरती सिर्फ बालों या मेकअप में नहीं बल्कि उस मुस्कुराहट में है जो दिल से आती है। अवार्ड नाइट के दिन स्ट्रॉमी कैट दोबारा आ गई मगर इस बार वो अकेली नहीं थी, उसके साथ थी डस्टी फॉक्स जो हर खूबसूरत चीज को मानद करने के लिए मशहूर थी। स्ट्रॉमी बोली, मैं तुम्हारे सैलून को हमेशा के लिए बंद कर दूंगी। पिंक मिकी ने सुकून से कहा, नफरत का जवाब नफरत से नहीं मोहब्बत से दिया जाता है। डेजी ने पिंक मिकी का हाथ थामा, हम तुम्हारे साथ हैं, डरो नहीं। इन्हें दिखाते हैं कि जादू होता क्या है। अवार्ड नाइट में जादुई मुकाबला हुआ। हर टीम को एक जादुई थीम दिया गया। पिंक मिकी की टीम को मिला दोस्ती की खूबसूरती जबकि स्ट्रॉमी की टीम को मिला ताकत की चमक। स्ट्रॉमी ने अंधेरा फैलाने वाला जादू किया, आसमान काला हो गया, सब रंग गुम गए। पिंक मिकी ने आंखें बंद की और कहा, जब सब कुछ अंधेरा हो जाए तब दोस्ती रोशनी बन जाती है। अचानक सैलून के आईने, ब्रशेस और रंगीन तितलियां आसमान में उड़ने लगीं। डेजी और मिनी ने अपने दोस्ती के ब्रेसलेट्स आसमान की तरफ उठाए और एक दिल की शक्ल का रोशनी का बादल बन गया। रोशनी ने पूरे हॉल को जगमगा दिया। स्ट्रॉमी और डस्टी अपनी आंखें छुपाने लगीं। जब रोशनी कम हुई तो सबने देखा कि स्ट्रॉमी कैट रो रही थी। स्ट्रॉमी बोली, मैं सिर्फ चाहती थी कि लोग मुझे याद रखें मगर मैं गलत थी। पिंक मिकी आगे बढ़ी और नरमी से कहा, तुम्हें याद रखने के लिए अंधेरा नहीं रोशनी ही काफी है, आओ दोस्त बनो हमारी। सब हैरान रह गए। स्ट्रॉमी ने पहली बार मुस्कुराहट दिखाई। डस्टी फॉक्स ने भी अपनी जादुई छड़ी फेंक दी। स्ट्रॉमी और डस्टी फॉक्स पिंक मिकी की दोस्त बन गई थीं। अवार्ड नाइट के इख्तिताम पर पिंक मिकी की टीम को मिला बेस्ट मैजिकल अवार्ड। सबने तालियां बजाईं मगर पिंक मिकी ने वो ट्रॉफी स्ट्रॉमी कैट को दे दी। ये दोस्ती की फतह है, मुकाबले की नहीं। हॉल में सबने नारा लगाया, फ्रेंडशिप इज द रियल मैजिक। वापसी पर सैलून में जश्न हुआ। पिंक मिकी ने स्ट्रॉमी और डस्टी के लिए हेयर स्पा पीस बनाया। अब वो दोनों भी वहां काम करने लगी। एक रंग भरने में माहिर, दूसरी खुशबुओं में। दूसरे दिन शेर के बच्चे आए और कहा, पिंक मिकी हमें भी दोस्ती वाला स्टाइल दो। पिंक मिकी ने हंसते हुए कहा, सबसे प्यारा स्टाइल वो जो दिल से आता है। सबने आईने में खुद को देखा और हर चेहरे पर खुशी की चमक थी। जैसे ही शाम ढली, आसमान से गुलाबी रोशनी की बारिश होने लगी। पिंक मिकी ने आसमान की तरफ देखा
اور کہا جہاں دوستی ہو وہاں جادو خود آ جاتا ہے۔ سب نے ہاتھ پکڑ کر کہا forever friends, forever magical۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس فوراً سے پہنچے۔